एक बार एक पाकिस्तानी आदमी भारत के एक आदमी का मजाक उड़ा रहा था क्योंकि भारतीय की कार बहुत खराब और पाकिस्तानी की कार एकदम फुल मॉडिफाइड और शानदार। ये देखकर भारतीय आदमी शर्मिंदा होकर भाग गया। फिर भारतीय आदमी अपनी कार को एक ऐसा जादुई तेल पिलाता है जिससे उसकी कार में जान आ जाती है। अब वो कार जिम में जाकर डंबल उठाने लगती है, एकदम इंसानों की तरह पसीना बहाने लगती है। कुछ ही दिनों में वह कार ताकतवर और मसलदार बन जाती है। फिर भारतीय आदमी पाकिस्तानी आदमी को रेस के लिए चैलेंज करता है। रेस शुरू होती है। पाकिस्तानी आदमी अपनी पाकिस्तान वाली कार को जोश से चला रहा होता है और भारतीय आदमी अपनी इंडिया वाली कार को पूरे जोश से चेज कर रहा होता है। एक मोड़ पर पाकिस्तान की कार आगे निकल जाती है, लेकिन तभी भारत की कार का टर्बो ऑन हो जाता है और फिर वो कार बिजली की रफ्तार से भागती है और जीत जाती है। फिर भी किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।